मेरा घर क्यों नहीं टूट जाता? 50-25 बारिश के बाद भी तो खड़ा है वो, क्योंकि मैं वहाँ खड़ा हूँ ना देखने के लिए क्या काम चल रहा है उसमें। क्या डाल रहे हो तुम? एक नॉर्मल आदमी 2 रूम का घर भी बनाता है तो उसका 50 साल चलता है। 16 करोड़ तुम कहाँ लगा दिए बता? कहाँ आपने लगाया? 16 करोड़ मुझे बता दीजिए। ये 16 करोड़ का इन्वेस्टमेंट, मैं तो मेडिसिन लेने जा रहा था, अब रुका पड़ा। मैं सोच रहा हूँ कैसे जाऊँ, उधर तो घूम के जाऊंगा। भाई हम लोग तो होपलेस हैं, क्या होप करो? एक छोटा सा ब्रिज ना हुआ, नहीं हुआ, क्या धीरे धीरे ग्रेजुअली होपलेस हो रहा है। पहले बहुत पॉजिटिव थे।